मेरे एहसासों को शब्द नहीं मिलते जब बात तुम्हारी तारीफ की होती है। मैंने इतना सीखा ही नहीं कि अगर तुम्हें कोई कुदरत की सबसे खूबसूरत बनावट लगती है तो उसकी तारीफ कैसे करें। मैं हर मुमकिन कोशिश कर लेता हूँ पर अंत में बस ये कह देता हूँ कि अगर तुम्हारी खूबसूरती को बयां करने के लिए कोई शब्द बना है तो उसे मैं अपने नाम कर लूँगा, क्योंकि ये दुनिया तो वो शब्द किसी पर भी खर्च कर सकती है, पर मैं जानता हूँ कि उस शब्द की असली हकदार सिर्फ तुम हो। पर फिर भी जब तुम पूरी मासूमियत के साथ कहती हो कि थोड़ी तारीफ़ करो ना प्लीज़, तो मैं पूरी कोशिश करने के बाद भी बस इतना कह देता हूँ कि तुम्हारी हंसी का मुराद तो ये प्रकृति है, क्योंकि जब तुम हंसती हो तो ये प्रकृति अपनी बाहें फैलाकर उस हंसी को जकड़ लेना चाहती है, ताकि जब मन चाहे तब उसे सुन सके। पर पर शायद वो जानती है कि एक और है जो इस हंसी की खनक को बार बार सुनने का हक रखता है। तो शायद इसलिए जब मैं शाम को ढलते सूरज को अकेले में देखता हूँ तो तुम्हारी वो आवाज़ मेरे कानों में खनक पड़ती है। नदियाँ जानती थी कि भगवान ने अपनी सबसे सुंदर रचना को पूरा कर लिया है और अब वो उसे ज़मीन पर भेजने वाला है। वो नदियाँ उस रचना का एक हिस्सा होना चाहती है और भगवान से प्रार्थना करती है। शायद इसलिए जब तुम परेशान होती हो तो तुम्हारे माथे की शिकन वो पावन नदियों की धारा से खिंच जाती है, जिसमें परेशानी तो दिखे लेकिन शीतलता ऐसी कि चांद भी जानबूझकर बादलों के पीछे छुप जाए, ताकि जब तुम परेशान हो कि वो आज निकला क्यों नहीं तो वो बादलों के पीछे से तुम्हारी सूरत देख सके। तुम्हारे होठों की तारीफ़ करने के लिए मैंने बहुत कोशिश की। मैंने कई गज़लें छान मारी, कई शायरों को पढ़ लिया, लेकिन शायद भगवान ने ही तुम्हारे होठों का सब कुछ सबके जैसा, लेकिन वो अंतिम सिरा सबसे अलग खींचा है। तो किसी शायर की गज़ल में वो अंजाम नहीं जिसकी तलाश मुझे है। तुम हर बार कहती हो कि मेरी तारीफ़ें सबसे जुदा है और तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद है, लेकिन मैं जानता हूँ कि वो एक शब्द अभी भी गायब है, वो गुमशुदा है अभी। और उस शब्द के बिना सब कुछ ऐसा है जैसे पावन गंगा पूरी साफ अपने सबसे सुंदर रूप में बह रही हो, लेकिन अंत में वो अनंत समंदर में मिलने की जगह थोड़ा पहले सूख कर बंजर बन जाती है। और तुम्हारी खूबसूरती को बंजर नहीं बनते देख सकते।